नमस्कार दोस्तों ए टू जेड रिपेयरिंग में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में ये वीडियोकॉन का एलसीडी है, इसको ठीक करने वाला हूँ। इसमें मैंने लाइन दे दिया है, ये ऑन नहीं हो रहा है। यहाँ स्विच लगा हुआ है, ये स्विच भी जो है पुश करके देख रहे हैं, सारे स्विच बारी बारी से ऑन नहीं हो रहा है। यहाँ पे लाइट जो जलता है वो लाइट भी नहीं जल रहा है। तो सबसे पहले तो इसको खोलना होगा, और खोलने के लिए आपको सावधानी बरतना होगा कि जब भी इसको पलट के इसे रखेंगे तो नीचे देख लेंगे कि कोई स्क्रू वगैरह जो है या कुछ हार्ड सामान जो है नहीं हो टूटेगा। इसीलिए यहाँ पे कपड़ा जो है लगा दिए हैं डिस्प्ले के नीचे में, और डिस्प्ले के इसको इस तरह से पलट लेना है और आराम से पहले ये बॉक्स खोलना है। तो चलिए ये बॉक्स को खोल लेते हैं। पेचकस को इस तरह नीचे ज़्यादा नहीं दबाना है, नहीं तो इसका डिस्प्ले जो है ब्रेकेज होने का चांस रहेगा। ये जैक को खोल लेंगे। जैक को खोल लिए, यहाँ से भी एक जैक है उसको खोल लेते हैं। ये बोर्ड को बाहर करना है। जैक को ऊपर थोड़ा सा खींचने के बाद वायर को निकाल लेना है। ये जैक भी खोल लेंगे। लाइन दे करके चेक करते हैं कि कहाँ से दिक्कत है। तो चलिए इसमें लाइन दे देते हैं। लाइन देने के बाद में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एसी 220 वोल्ट पहुँच रहा है। अब ये कंडेंसर पर चेक करना है। ये कंडेंसर पर भी जो है हमारा एसी करंट आ रहा है। इसका मतलब ये है कि इधर से जो है हमारा फ्यूज और जो डायोड का सेक्शन होता है वो ठीक है। तो यहाँ तक वोल्टेज आ रहा है। यहाँ पे ये जो कंडेंसर लगा हुआ है ये फूला हुआ है, ये लीक है। तो ये कंडेंसर को सबसे पहले बदल के देख लेते हैं। तो चलिए कंडेंसर खोल लेते हैं। ये 100 MFD 500 वोल्ट का कंडेंसर है। तो दोस्तों ये कंडेंसर का कंटिन्यूटी मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं कंटिन्यूटी बिल्कुल भी इसमें नहीं मिल रहा है। मतलब ये कि ये कंडेंसर पूरी तरह से जो है ख़राब है। चलिए पहले तो कंडेंसर बदल के देख लेते हैं। तो चलिए ये कंडेंसर भी हमने लगा लिया। इसको अच्छा तरह से इसका जो पेस्ट है साफ़ कर लेंगे।
दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें 120 mAh 450 वोल्ट का नया कंडेंसर भी हमने डाल के जो है चेक किया बोर्ड को, तो ऑन नहीं हो रहा है। और यहाँ के अगल बगल के कंपोनेंट भी जो है सब ठीक है। और ये हमारा जो मॉसफेट है ये ठीक बता रहा है, पर होता क्या कि जब लोड पड़ता है मॉसफेट पर तो कभी कभी काम करना बंद कर देता है। मतलब ये है कि ये मॉसफेट को जो हम चेक कर रहे हैं तो ये सही बता रहा है, पर वर्क जो है नहीं कर रहा है, इसी का दिक्कत है। और ये मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो इसके जगह पे एक मॉड्यूल जो है लगाना है इस तरह का। तो ये मॉड्यूल आता है, इसमें हीटसिंक नहीं था, तो यहाँ पे थर्मल पेस्ट दे करके हीटसिंक में कस लिए हैं। अब इसका कनेक्शन मैं आपको बताता हूँ कि इसका कनेक्शन कैसे करते हैं, और ये मॉड्यूल के सहारे से हम इसको जो है चालू कर सकते हैं। तो इसका जो कलर को ध्यान में रखना है कि कौन सा कलर वाला वायर जो कहाँ पे लगेगा। तो वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। तो ये जो ग्रीन कलर का वायर है ये बड़ा वाला कंडेंसर है, इसका जो है प्लस पर जो है लगेगा। और ये ब्लैक वाला वायर जो है ये कंडेंसर के माइनस में लगेगा। और ये सादा वाला वायर जो है ये कपलर के माइनस वाले पिन के बगल में लगाना है। देखिए ये मैंने बीप रेंज में मीटर को सेट कर दिया, और अब इसका माइनस चेक करते हैं। कपलर का माइनस देख सकते हैं, ये वाला पिन जो है माइनस है, तो इसमें लगाना है। ये सादा वाला वायर जो है माइनस के बगल वाले पिन में लगाना है, कपलर पर। ये 2 वायर बच गया। अब ये पीला वाला वायर को जो हमने ये मॉसफेट खोला था इसका बीच वाले टांग पे लगाना है। इसको खोल कर रहे हैं, तो ये मॉसफेट मैंने पहले ही खोल लिया है, तो इसके बीच वाले पिन पर लगा देना है। और ये वाला रेड वाला वायर जो है ये SMPS के पिन पर लगाना है। यहाँ देख रहे हैं ये माइनस गया इसमें, और इससे जो है निकला हुआ है एक रेजिस्टेंस और एक डायोड लगा हुआ है। तो ये डायोड के बाद लगाना है, मतलब कि इसमें माइनस गया है और ये वाले पिन से निकला हुआ है। एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है ये पिन में, और डायोड, तो डायोड के बाद वाले में लगा देना है ये रेड वाला वायर। तो दोस्तों ये कनेक्शन हमारा हो गया है। अब इसको आप जगह देख करके कहीं भी जो है इसमें सेट कर सकते हैं। तो अब मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। तो इसमें मैं लाइन देने वाला हूँ। लाइन दे चुके हैं। अब जो है इसका वोल्टेज मैं चेक करके आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे 12 वोल्ट के लगभग में 13 वोल्ट मिल रहा है। यहाँ 12 वोल्ट ऑन करता है, यहाँ लिखा हुआ भी है यहाँ 12 वोल्ट। तो ये हमारा सप्लाई बन रहा है। अब इसको जो है कस करके मैं दिखाता हूँ कि ये हमारा LCD जो है ऑन हो रहा है कि नहीं। ये AC वायर मैंने अलग से चेक करने के लिए लगाया था। स्क्रू इसमें टाइट कर लेते हैं ताकि ये हमारा कार्ड जो है हिले नहीं। इसके बाद मैं लाइन देके दिखाता हूँ। ये
ये AC कोड का सॉकेट है, इसको यहाँ पे लगा लेते हैं। चलिए इसी तरह देख लेते हैं एक बार लाइन देके। तो दोस्तों इसमें हमने लाइन दे चुका हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे LED हमारा जो है ग्लो हो गया। अब इसका स्टैंड बाय ऑन करते हैं। यहाँ जो बटन है ये बढ़िया से, ये देखिए कभी कभी बटन जो है सही से काम नहीं करता है। ये देख सकते हैं ये हमारा जो है चालू हो चुका है। ये मैंने उल्टा करके रखा इसको ताकि इसका जो है ये जो अलग से मॉड्यूल लगाए थे वो शॉर्ट नहीं करे। तो अब इसको जो है ये किसी फाइबर डिब्बी में जो है ये जो मॉड्यूल लगाए थे इसको सेट कर देना यहीं पे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कुछ सुझाव देना हो तो कमेंट करें। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इसी तरह का वीडियो हमारे चैनल पे हमेशा अपलोड होते रहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।